Good morning, student, in standard 4th EVS. In last lecture, we already explained the lesson number 12, plant and their care. So now moving on. Next one is the hard word. First, branches, branches, surface, surface, fibrous, fibrous, lateral, lateral, modified, modified, muscogee, muscogee, manufacture, manufacture, sapling, sapling, authorities, authorities, conservation, conservation. Next 11, permission, permission, pollution, pollution, drought, drought, debates, debates, generation, generation, right. So this is the hard words. Now moving on, the next one is the MCQ. A, tick the correct answer. You have to write this in a textbook and CW both. A pea plant has blank root, right? Pea plant jo hota hai wo kahan pe hota hai? A, fibrous root, second semi-fibrous, ya C, tap, right? So answer is tap root, right? Pea plant hai wo zameen ke andar hota hai. Number 2, the potato we eat is the underground, right? Jo potato hote andar, jo andar bante hai, jo hum khate hai, right? Wo underground kya bolte hai? Usko root bolte hai, ya modified stem bolte hai, ya leaf bolte hai, right? So answer is the modified stem. Number 3, supporting root are found in the blank tree, right? Kaun se tree ko supporting root bola gaya hai? Neem tree ko, peepal, ya fir banyan tree, right? So answer is the banyan. We get wood from a rose, teak and apple tree. So answer is teak. Next one, wood hume isse milta hai. The Chipko movement started in, right? Jo Chipko movement tha, right? Wo kaun se kahan pe start hua tha? Kashmir, West Bengal ya Uttarakhand, right? Answer is Uttarakhand. Usme kya hota hai ki jo log cut karne aate tree, right? उसको वो कट नहीं करने देते, बस हग करके वो ट्री के पास रह जाते, तो उसको बोलते हैं चिपकू मूवमेंट, और वो उत्तराखंड में हुआ था, राइट. सो दिस इज द एमसीक्यू नंबर 6 इज द ब्लैंक इज द थिन फ्लैट एंड ग्रीन पार्ट ऑफ द प्लांट, राइट. कौन होता है थिन फ्लैट और ग्रीन पार्ट होते हैं? स्टीम, रूट या लीफ, राइट. सो आंसर इज अ लीफ, राइट. सो दिस इज द एमसीक्यू. Now moving on, fill in the blanks. Number 1, root with many thin fiber like a root of similar size is called the fibrous root, fibrous. Number 2, roots of the plants like blank store food. Kaun sa plant hai wo food store karte hai? Carrot, carrot. Number 3, the stem carries blanks and blanks from the root to the leaves, right? वो अपने साथ क्या carry करते हैं, right? Leaves को देने के लिए water and minerals, right? वो stem वो लग उसके पास होगा तो ही वो आगे leaves को और बाकी सारे parts को वो देगे, right? So water and mineral. Number 4, the blanks manufacture food for the plant. कौन है जो क्या है? Leaves, right? The leaves manufacture food for the plant. Plant के लिए leaves है वो food manufacture करते हैं. Number 5, seeds are present in blanks, right? Seed है वो किस में होते हैं? Fruit में. आपने देखा था कि apple के अंदर जो बी होता है उसको seed बोलते हैं. उससे हम दूसरा plant उस वो seed है वो दूसरे में डाल देंगे तो वो फिर से दूसरा plant बन जाएगा, right? So this is the fill in the blanks, right? Now next one, write the names of trees showing in the following picture on the dotted line, right? Or the first one is the jo red color ka hota tha, right? So it's a muskogee plant. Then next one is the pine,
द थर्ड वन इज़ द यूकलिप्टस एंड फोर्थ वन इज़ द सीसम. ये सिर्फ आपको आपकी टेक्स्ट बुक में ही लिखना है, राइट. सो नाउ मूविंग ऑन क्वेश्चन नंबर डी, वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन नंबर वन. नेम द टू मेन सिस्टम दैट प्लांट्स हैव, राइट. कौन सी टू मेन सिस्टम है? सो फर्स्ट वन इज़ द रूट एंड शूट सिस्टम. सो आंसर इज रूट एंड शूट सिस्टम. नंबर टू, व्हाट टाइप ऑफ रूट डज द वीट प्लांट हैव, राइट. वीट जो होता है वो कौन सा टाइप में आता है, कौन सा रूट में होते हैं? सो आंसर इज फिब्रस रूट, FIBROUSROT. नंबर थ्री, नेम द टू फेमस एनवायरमेंटलिस्ट ऑफ इंडिया, राइट. दो फेमस नेम देना है जो एनवायरमेंटलिस्ट में आते हैं. सो आंसर इज द सुंदरलाल बाहुगुना एंड नेक्स्ट वन इज द चांदनी प्रसाद बत, राइट. सो यू हैव टू राइट दिस क्वेश्चन इन योर टेक्स्ट बुक एंड इन योर CW2, राइट. सो नाउ मूविंग ऑन, नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर ई, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन नंबर वन. नेम द टू प्लांट्स ईच दैट हैव स्टोरेज रूट एंड मॉडिफाइड रूट, राइट. आपको टू एग्जाम्पल देने हैं, स्टोरेज रूट और मॉडिफाइड स्टीम वाले का, राइट. सो फर्स्ट वन स्टोरेज रूट, प्लांट ऑफ कैरेट एंड रेडिस हैव अ स्टोरेज रूट, राइट. जो पानी स्टोर कर लेते हैं, तो कैरेट एंड रेडिस. और मॉडिफाइड रूट में क्या आएगा, अनियन एंड पोटैटो हैव अ मॉडिफाइड स्टीम, राइट. सो स्टोरेज में टू चीज़ याद रखनी है, कैरेट एंड रेडिस, एंड मॉडिफाइड में अनियन एंड पोटैटो. नंबर टू, व्हाट इज द रूट शूट सिस्टम, व्हाट डज इट कंसिस्ट ऑफ, राइट. आपको मीनिंग लिखना है कि शूट सिस्टम मतलब क्या है और वो क्या करते हैं. नंबर फर्स्ट, द शूट सिस्टम ऑफ द प्लांट इज द पार्ट ऑफ द प्लांट दैट ग्रो अबव द ग्राउंड. इट कंसिस्ट ऑफ स्टीम, ब्रांचेस, लीव्स, फ्लावर एंड फ्रूट, राइट. शूट सिस्टम मतलब क्या है कि जो ग्राउंड के ऊपर अबोव, राइट, ग्रो होता है, और उसके साथ साथ कौन से आते हैं, स्टीम, ब्रांचेस, लीव्स, फ्लावर एंड फ्रूट उसके साथ होते हैं. नंबर थ्री, ट्रीज हेल्प अस इन अ मेनी वेज बट पीपल कीप कटिंग फॉरेस्ट फॉर वेरियस रीजन. हाउ कैन वी बैलेंस द नंबर ऑफ ट्रीज पीपल कट, राइट. जो फॉरेस्ट में होते हैं वो बहुत सारे लोग ट्री जो होता है उसका कट कर दे, तो हम उसकी कैसे हेल्प कर सकते हैं. वी कैन बैलेंस द नंबर ऑफ ट्रीज पीपल कट बाय प्लांटिंग ट्रीज ऑन अ लार्ज स्केल, राइट. अगर एक कट करे तो हमें बाकी दो प्लांट है उसको प्लांटिंग करके वो बैलेंस करना है, राइट. सो दिस इज द शॉर्ट क्वेश्चन आंसर. नाउ क्वेश्चन नंबर एफ, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन. लेट अस स्टार्ट. नंबर फर्स्ट, व्हाट आर द फंक्शन ऑफ रूट, राइट. आपके फंक्शन लिखने हैं रूट के. सो नंबर वन, दे फिक्स द प्लांट फर्मली टू द ग्राउंड, राइट. जो वो ग्राउंड के अंदर फिक्स होते हैं. दे अब्सॉर्ब वाटर एंड मिनरल्स फ्रॉम द सॉइल, राइट. वो पानी और मिनरल्स है वो उसको देते हैं, सॉइल को पहुँचाते हैं. दे स्टोर अ फूड प्रिपेयर बाय अ प्लांट्स लाइक कैरोट, रेडिस एंड स्वीट पोटैटो, राइट. वो पानी अपने अंदर स्टोर करते हैं, कौन से है, कैरोट, रेडिस एंड पोटैटो. देन रूट ऑफ सम प्लांट्स प्रोवाइड एडिशनल सपोर्ट लाइक बनियन ट्री, राइट. बहुत सारी रूट होती है जिसको एडिशनल सपोर्ट मिलता है, और उसका एग्जाम्पल है बनियन ट्री, राइट. सो दिस इज द फंक्शन ऑफ रूट. फर्स्ट हमें याद रखने हैं प्लांट फार्मिंग टू द ग्राउंड, देन सेकेंड में वाटर एंड मिनरल फ्रॉम द सॉइल, देन नेक्स्ट वन हमें याद रखना है स्टोरेज फूड, राइट. स्टोर फूड बाई कैरोट, रेडिस एंड स्वीट पोटैटो, एंड नेक्स्ट वन इज द सपोर्टेड एडिशनल सपोर्ट लाइक बनियन ट्री. ऐसे याद रखोगे तो आसानी से फंक्शन याद रह जाएगी. नेक्स्ट वन नंबर टू, राइट द फंक्शन ऑफ द फॉलोइंग पार्ट्स ऑफ प्लांट्स ए स्टीम, लीफ, फ्लावर एंड सीड. इन सारे के आपको क्या लिखने हैं, फंक्शन लिखने. सो लिखते हैं नंबर वन, ए
फर्स्ट स्टीम, स्टीम के कौन से फंक्शन है? स्टीम कैरीड वाटर एंड मिनरल्स फ्रॉम द रूट टू लीव्स, राइट। स्टीम है वो अपने साथ वाटर और मिनरल कैरी करते हैं रूट और लीव्स को देने के लिए। नंबर टू, इट कैरीज प्रिपेयर्ड फूड फ्रॉम द लीव्स एंड अदर पार्ट्स ऑफ प्लांट्स। वो सारे प्रिपेयर फूड बनाते हैं लीव्स के लिए और अदर पार्ट्स के प्लांट के लिए। नंबर थ्री, इट स्टोर्ड फूड इन सम प्लांट्स लाइक जिंजर ऑनियन एंड पोटैटो। और वो बाकी प्लांट्स की तरह फूड स्टोर भी करते हैं, राइट। सो दिस इज़ अ स्टीम फिक्शन, स्टीम फंक्शन। नाउ नंबर बी, बी क्या था? द लीफ, तो लीफ का कौन सा फंक्शन आता है? द मेन फंक्शन ऑफ लीफ इज टू प्रोड्यूस फूड फॉर द प्लांट, राइट। लीफ का मेन फंक्शन क्या है? फूड बनाना प्लांट के लिए। नंबर सी, द मेन फंक्शन ऑफ फ्लावर्स, राइट। ये फ्लावर का मेन फंक्शन बोल रहा है टू प्रोड्यूस फूड एंड सीड, राइट। तो वो फ्रूट्स और सीड बनाते। एंड नंबर डी, सीड का क्या है फंक्शन? अ सीड कंटेन अ बेबी प्लांट एंड फूड फॉर अ न्यू प्लांट अंडर सुटेबल कंडीशन इट जनरेट इन जर्मिनेशन जर्मिनेट्स टू ग्रो इन टू अ न्यू प्लांट, राइट। जो सीड होता है एप्पल का, सीड जो होता है एप्पल का भी, हम उसको वापस से गाड़ दे तो वो फिर से न्यू प्लांट बन जाता है, बेबी प्लांट, और फिर में से बड़ा बन जाता है। जब तक वो बड़ा ना बने तब तक वो उसका केयर करनी चाहिए। तो वो सीड का सीड का फंक्शन है, राइट। सो नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर थ्री, व्हाट कैन वी डू टू टेक केयर ऑफ आवर ट्री, राइट। ट्री की टेक केयर हमें कैसी करनी चाहिए? नंबर वन, नॉट अलाउिंग एनी वन टू कट ट्री, किसी को अलाउ नहीं करना चाहिए कट ट्री करने के लिए। नंबर टू, प्लांटिंग मोर ट्रीज, ज़्यादा से ज़्यादा ट्री प्लांट करने चाहिए। नंबर थ्री, वाटरिंग द सैम्पलिंग रेगुलरली, हमें पानी देने चाहिए जो छोटा पौधा हो उसको, राइट। सैम्पलिंग मतलब जो छोटा पौधा होता है उसको बोलते हैं। एडिंग मैन्योर टू द सॉइल, राइट। एंड नंबर फाइव, न्यूरिटिंग इट टिल दे ग्रो इन टू द ट्रीज, जब तक वो ग्रो नहीं हो जाता है तब तक उसका ध्यान रखना चाहिए, राइट। सो दिस इज़ अ वेरी लॉन्ग क्वेश्चन आंसर, राइट। सो टुडे वी आर डिस्कसिंग हार्ड वर्ड ब्लैंक्स देन MCQ, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर एंड लॉन्ग क्वेश्चन आंसर, राइट। आई होप यू आर क्लियर। थैंक यू।